ओम नमस्ते जी। अथ स्वाध्याय पुस्तकम स्वाध्याय संदोह पाठ 90 विषय यज्ञ और उत्सवों में भगवान का भजन। ओम इमाम ते धियम प्रभरे महो महिमस्य स्तोत्रे धिषणा यत्त आनजे तमुत्सवे च प्रसवे च सासहिमिन्द्रं देवासह शवसा मदन्ननु। ऋग्वेद मंडल 1 सूक्त 102 मंत्र 1 शब्दार्थ। अस्य ते इस तेरी इमाम यह महः महिम बड़ी से बड़ी धियम स्तुति स्तोत्रे भक्त के लिए प्रभरे भर देता हूँ। यह जो धिषणा बुद्धि ते तुझसे आनजे व्यक्त हुई है देवासह विद्वान ज्ञानी उत्सवे उत्सव में च और प्रसवे प्रसव में यज्ञ में तम उस सासहिम अत्यंत बलवान इंद्रम अनु भगवान को लक्ष्य करके शवशा यथाशक्ति अमदन मस्त होते हैं। व्याख्या। सब ज्ञानों की खानी भगवान है, वही मनुष्य को स्तुति प्रार्थना उपासना का उपदेश करता है। जिस भाग्यवान को प्रभु कृपा से भगवान की महती स्तुति विद्या का ज्ञान हुआ है वह उसे छिपा न रखें वरन वह इसे दूसरों में बांटें। इमाते धियम प्रभरे महो महिमस्य स्तोत्रे भगवान की महती से महती स्तुति को उसके भक्त के प्रति देता हूँ। उससे बढ़कर भाग्यवान कौन है जिसे घर बैठे ज्ञानी गुरु भगवत भक्ति सिखाने आया है। विद्वान सदा उसी का यशोगान करते हैं। तमुत्सवे च प्रसवे च सासहिमिन्द्रम देवासह शवसा मदन्ननु। विद्वान शक्ति भर उत्सवों और यज्ञों में उस शक्तिमान भगवान को लक्ष्य करके मस्त होते हैं। संसार का निरीक्षण करने से विद्वानों को भगवान के इस महान निर्माण विधान का भान हुआ है। उन्हें प्रतीत होता है कि जो कुछ उनके पास है वह सब भगवान का दान है। जब जब उनके जीवन में कोई हर्ष का समय आता है उस समय को हर्ष को वे भगवान की कृपा समझते हैं। अतएव वे ऐसे प्रत्येक समय में भगवान का यशोगान करते हैं उसका धन्यवाद करते हैं। वे तो सदा कहते हैं त्वाम देवेशु प्रथमम हवामहे हम देवों में मुख्य तुझको पुकारते हैं क्योंकि त्वम बबूथ प्रतनासु सासहिः तू ही शक्तिमान हमारे जीवन संग्रामों में सहायक है। दुर्बल मनुष्य संकट के प्रकट होने पर विह्वल हो जाता है। उसकी विह्वलता व्याकुलता को परमेश्वर ही दूर करता है। भगवान की कृपा का अनुभव करके वे चाहते हैं विश्वाहेन्द्रो अधिवक्तानो अस्तु सदा इंद्र सर्वज्ञ भगवान ही हमें बताने वाला हो और हम अपरिहवृता सनुयाम वाजम कुटिलता रहित होकर उसके उपदेश का सेवन करें। भगवान की कृपा का पात्र बनने के लिए प्रत्येक हर्ष के अवसर पर उसका धन्यवाद अवश्य देना चाहिए। आस्तिकों की तो प्रबल कामना है कि अनुत्वेंद्रा रभामहे।